जय श्री महाकाल। बंधुओं, आज हम आपको अधोगति का प्राप्त हुई आत्माएं दिखाएंगे जो घोर तामसिक होता है। देखिए बंधुओं, देखते जाइए। देखिए एक हाथ है, देखिए बंधुओं, देखते जाइए। देखिए चारों तरफ सन्नाटे। ये देखिए कोने में, देखिए ये निशाचर खड़ा है। देखिए ये वास्तविक रूप है इसका। नरकगामी आत्मा, घोर तामसिक। घोर तामसिक, घोर तामसिक का मतलब ये होता है कुछ भी कर सकता है। देखिए बंधुओं, देखिए ये बहुत सारे माया भी रच देते हैं, बहुत सारे रूप भी धारण कर सकता है। खंडर है चारों तरफ। एक फैक्ट्री है, ये फर्टिलाइजर है। देखिए बहुत बड़ा फर्टिलाइजर है। देखिए बंधुओं, देखिए निशाचर खड़ा है कोन में। यह जो आवाज़ है रियल हकीकत है बंधुओं। यह कोई ऑडियो क्लिप नहीं है, यह हकीकत आवाज़ रिकॉर्ड किए गए हैं, जो भूत का रोदन का आवाज़ है। देखिए बंधुओं, वास्तव में ऐसे संसार होता है इसका, रात्रि का। देखिए देखिए रोते भी लगते हैं सारे। देखिए बंधुओं, ये वास्तविक रूप है इसका। ये बहुत सुंदर रूप भी धारण कर सकता है निशाचर। देखिए बंधुओं, देखिए कई प्रकार के रूप धारण कर सकता है। बस ये गौ, ब्राह्मण और बैल का रूप धारण नहीं कर सकता है। देखिए बंधुओं, आपको हम भूत प्रेत जितने योनियां नकारात्मक है सारे दिखाएंगे हम अपने चैनल पर। आप हमसे जुड़े रहें। देखिए बंधु, कितना भयावह दृश्य है। इस फर्टिलाइजर में बहुत सारे बंदा मरा था आज से 40 साल पूर्व। बंधुओं, ये फर्टिलाइजर बंद है।